क्या आप जानते हैं कि इंडिया की सबसे पहली ट्रेन कौन सी थी और ये कहां से कहां तक चलती थी? तो ये जानते हैं AGBS फैक्ट्स की इस वीडियो में। भारत में इंडियन रेलवे की पहली ट्रेन रेड हिल रेलवे थी, जो सन 1837 में तमिलनाडु के रेड हिल से लेकर चिंतादिरपेट पुल तक चली थी। इस ट्रेन को बनाने का श्रेय ब्रिटिश इंजीनियर सर आर्थर कॉटन को दिया जाता है। इस ट्रेन का उपयोग मुख्य रूप से ग्रेनाइट परिवहन के लिए किया जाता था। क्या आप भी हमारे इंडिया से हैं? कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा और साथ ही वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए।